तुमने शर्मा जी की वाइफ को क्या बोला है? अगर आपकी कमर में दर्द होगा तो मैं आपकी कमर दबाने आ जाऊंगा। तू तो गया बेटे। अरे नहीं, मैंने ये बोला है कि अगर तुम्हारी कमर में दर्द होगा तो मैं दवा दूंगा। अबे साले, तुम भी पता नहीं कैसी कैसी बातों पर विश्वास कर लेती हो। मैं क्यों जाऊंगा शर्मा जी के घर उनकी वाइफ की कमर दबाने के लिए? पर मैंने तो उनको फोन करके बोल दिया कि वो आपकी कमर दबाने आ जाएंगे। चलो फिर ये करो कि ये दवा मुझे ही दे दो, मैं उनको दे दूंगी। मौका निकल गया।